अरे बच्चों, ये गाड़ी कितनी हेवी है जिसको हमारे इस आयरन मैन ने उठा रखा है। अरे बच्चों, ये तो हमारी जीप है। व्रुम व्रुम। अरे ये देखो बच्चों, हमारा आयरन मैन तो इसे उठाते उठाते गिर गया। अरे नहीं बच्चों, और ये देखो पास में बच्चों, हमारे स्पाइडरमैन ने तो इस पिकअप को उठा रखा है। अरे बच्चों, हमारा स्पाइडरमैन तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। अरे देखो बच्चों, इसने इतनी भारी पिकअप को इतनी आसानी से उठा रखा है। अरे बच्चों, चलो चलो इन दोनों गाड़ियों को यहाँ पे रख देते हैं। अरे बच्चों, ये देखो हमारे दोनों एवेंजर्स तो बहुत ज़्यादा थक गए। अरे अरे बच्चों, ये क्या है? अरे बच्चों, इस मिट्टी के अंदर तो कुछ दबा हुआ है। अरे चलो चलो बच्चों, फटाफट से मिट्टी को हटा के बाहर निकालें। अरे बच्चों, ये तो हमारी मोटर बाइक है। व्रुम व्रुम। अरे अरे बच्चों, और भी देखो, यहाँ पे तो इस डंप ट्रक के हिस्से में यहाँ पे पत्थर पड़े हैं। अरे बच्चों देखें तो ये क्या है? अरे बच्चों, ये तो हमारा टाइगर ट्रक की ट्रॉली है। अरे नहीं बच्चों, इसे यहाँ पे किसने फेंका होगा? अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ पे तो हमारा ट्रक उल्टा गिरा हुआ है। अरे नहीं बच्चों, अरे लगता है बच्चों हमारा ट्रक इन सभी चीज़ों को लोड करके लेके जा रहा था, लेकिन ये यहाँ पे उल्टा गिर गया। अरे नहीं बच्चों, और लगता है ये एवेंजर्स इसकी मदद कर रहे थे। अरे चलो चलो बच्चों, फटाफट से सारी गाड़ियों को हम लोड करवा लेते हैं। और बच्चों चलो चलो, इन एवेंजर्स को भी साथ में लेके चल लेते हैं, ताकि आगे अगर हमें मदद की जरूरत होगी तो वो हमारी मदद करेंगे। अरे अरे रुको बच्चों, ये देखो, यहाँ पे तो ये दोनों गाड़ियाँ तो इन भारी भारी पत्थरों के नीचे दब गई। अरे नहीं बच्चों, इन पत्थरों को हमें फटाफट से हटाना होगा। अरे बच्चों, ये तो हमारी मिलिट्री ट्रक है। अरे बच्चों, ये दोनों ट्रक कितनी मेहनत करते हैं। अरे देखो बच्चों, ये तो पूरे दिन काम करते हैं। अरे अरे नहीं बच्चों, इन्हें भी हम हमारे ट्रक में बिठा लेते हैं और फिर इन्हें रिपेयरिंग शॉप लेके चलेंगे। अरे चलो चलो बच्चों, इस ट्रक को भी हम हमारे इस ट्रक में बिठा लेते हैं। अरे देखो बच्चों, हमने सब कुछ लोड कर लिया। अरे अरे नहीं बच्चों, अरे नहीं, ये क्या हो गया? अरे नहीं बच्चों, ये देखो, यहाँ पे तो ये हमारी बस इस जेसीबी के ऊपर है। अरे बच्चों, ये जेसीबी भी इस पत्थर पे टक गई। और बच्चों, और देखो, यहाँ पे तो हमारे सोल्जर्स भी हैं। अरे बच्चों, ये सोल्जर्स तो मिलिट्री ट्रक में होने चाहिए थे, लेकिन मिलिट्री ट्रक में तो पत्थर पड़े थे। अरे बच्चों, चलो चलो इन सोल्जर्स को फटाफट से बिठा देते हैं और इन्हें मिलिट्री ट्रक में बिठाते हैं। अरे ये देखो बच्चों, हमने मिलिट्री ट्रक को नीचे उतार लिया। अरे ये देखो बच्चों, फटाफट से इन सोल्जर्स को मिलिट्री ट्रक में बिठा देते हैं। अरे अरे ये देखो बच्चों, हमने सभी सोल्जर्स को इनकी गाड़ियों में बिठा दिया। अब यहाँ से इन्हें लेके चलते हैं। अरे बच्चों, ये देखो, वो गाड़ियाँ तो चली गई। अब इस बस को और जेसीबी को हम हमारे ट्रक में बिठा लेते हैं, ताकि हम आगे इनसे कोई काम करवा सकें। चलो चलो बच्चों, इन्हें लोड कर लें। अरे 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 रुको बच्चों, अरे ये क्या? अरे नहीं बच्चों, यहाँ पे तो दो दो गाड़ियाँ टूटी हुई हैं। अरे बच्चों, ये तो हमारा टाइगर ट्रक लगता है, लेकिन बच्चों ये कैसे टूट गया? अरे बच्चों, ये देखो, इससे एक टाइगर ट्रक का हिस्सा हमारे पास में इस ट्रक में है। अरे चलो चलो बच्चों, इस टाइगर ट्रक के हिस्से को हम इसके साथ में फटाफट से जोड़ देते हैं, नहीं वरना हमें तो बहुत ज़्यादा परेशानी हो जाएगी। अरे ये देखो बच्चों, अब इस ट्रक को यहाँ से हम ले जा सकते हैं काम करवाने के लिए। अरे अरे बच्चों, पीछे तो दो गाड़ियाँ और रह गई। अरे बच्चों, ये तो हमारी महिंद्रा की गाड़ी लगती है। अरे बच्चों, हाँ हाँ, ये तो हमारी स्कॉर्पियो है, इसे हम हमारे ट्रक में रख लेते हैं। और बच्चों, ये देखो, ये तो हमारा मिनी ट्रैक्टर है, लेकिन बच्चों ये तो बिल्कुल सही है, ये तो टूटा नहीं, इसीलिए हम इसे यहाँ से ऐसे ही ले जा सकते हैं। अरे चलो चलो बच्चों, अब इस ट्रक को यहाँ से आगे लेके चलें। रुको रुको बच्चों, अरे नहीं, अरे बच्चों, ये तो हमारी स्कॉर्पियो का नीचे वाला हिस्सा है। अरे बच्चों, इसे यहाँ पे मिट्टी में किसने डाल दिया? इसे हम फटाफट से मिट्टी से बाहर निकाल लेते हैं और हमारी गाड़ी के साथ में जोड़ देते हैं, ताकि हमारी गाड़ी पहले जैसी हो जाए। बच्चों, आपको क्या लगता है, हमें इसे जोड़ना चाहिए या फिर नहीं? अरे ये देखो बच्चों, जुड़ने के बाद में हमारी गाड़ी कितनी प्यारी लग रही है। व्रुम व्रुम। अरे अरे बच्चों, ये देखो, ये तो हमारा रेड वाला मिनी ट्रैक्टर है, जो कि जानवरों को लोड करके लेके जाता है, लेकिन बच्चों इसे भी किसी ने मिट्टी में दबा दिया। अरे बच्चों, जरूर ये उस बदमाश मोंटी के काम है। अरे देखो बच्चों, उसने तो इसकी ट्रॉली को भी मिट्टी में दबा दिया। अरे नहीं बच्चों, इन्हें हमें मिट्टी से बाहर निकालना होगा,
ताकि हम इसके अंदर जानवरों को लोड करवा सकें। अरे चलो चलो बच्चों, इस ट्रैक्टर को हम फटाफट से जोड़ देते हैं। अरे देखो बच्चों, ये तो जुड़ ही नहीं गया। अरे देखो बच्चों, अब हमारा ट्रैक्टर पहले जैसा हो गया। अब हम इसे यहाँ से ले जा सकते हैं। अरे चलो चलो बच्चों, अब इस ट्रक के साथ में क्या करें। अरे बच्चों, इसके अंदर की बस को हम इस ट्रैक्टर पे बिठा देते हैं ताकि ये लोगों को जू में ले जाए। व्रुम व्रुम। अरे बच्चों, अब पीछे तो हमारा ट्रक रह गया, इसे भी हम यहाँ से लेके चलते हैं। अरे नहीं बच्चों, ये क्या है। अरे बच्चों, यहाँ पे तो गाड़ियों की लाइन लग रखी है। अरे बच्चों, एक के ऊपर एक गाड़ी। अरे बच्चों, ये देखो, सबसे ऊपर तो कार्टून कार है और उसके नीचे टेम्पू। और देखो बच्चों, सबसे नीचे क्या है। अरे बच्चों, सबसे नीचे तो फॉर्च्यूनर है। अरे बच्चों, मुझे तो फॉर्च्यूनर बहुत ज़्यादा पसंद है। क्या आपको पसंद है। अरे देखो बच्चों, हमारी फॉर्च्यूनर तो कितनी प्यारी लग रही है। अरे बच्चों, चलो चलो, इस फॉर्च्यूनर के पास में ही हम हमारी बुलेट को खड़ा कर देते हैं ताकि बच्चों हम इन सभी खिलौनों को एक साथ में इकट्ठा कर सकें। अरे देखो बच्चों, इन दोनों को हम इन गाड़ियों में बिठा देते हैं। अरे चलो बच्चों, अब हम इन सभी गाड़ियों को एक साथ में खड़ा तो कर दिया। अब हम इन सभी गाड़ियों को एक एक करके यहाँ से लेके चलते हैं। और ये बच्चों देखो, फॉर्च्यूनर कितनी अच्छी से चल रही है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।